अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। मेरा नाम है ज़फ़र अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल क्वालिटी चिक्स एंड हैंस। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं सिरका सेब जो कि रितु कंपनी का है इसके बारे में बताऊंगा। ये मैंने तकरीबन 180 का लिया था आज से 6 महीने पहले। हो सकता है कि अभी इसकी प्राइजेज़ वगैरह जो हैं वो हाई हो गई हों, तो लेकिन इंशाल्लाह अच्छी प्राइस में आपको मिल जाएगा। 6 महीने से मैं यूज़ कर रहा हूँ और ये देख लें अभी भी ये काफ़ी जो है बचा हुआ है। तो एक बार का ख़र्चा है। इसके फ़वाइद मैं आपको बताऊंगा तो आप ज़रूर हैरान होंगे। इंसानों में जो है ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, जानवरों में भी कम करता है। कोलेस्ट्रॉल ये होता है कि आपके खून में जो चिकनाई की मिकदार है वो कम कर देता है। उसके अलावा पेट के कीड़े मारने में मुफीद है। अब मुर्गियाँ जो अक्सर होती हैं वो खुराक नहीं खा रही होती सही टाइम पे, ग्रोथ नहीं कर रही होती। वजह क्या होती है कि उनके पेट में कीड़े होते हैं, तो ये उस पर्पज़ के लिए यूज़ हो सकता है। आदमी को फरबा होने से बचाता है, यानी मोटा होने से बचाता है। तो मुर्गियों में जो है अक्सर मुर्गियाँ जो होती हैं एज की पूरी हो गई होती हैं, उनकी जो हेल्थ होती है वो भी अच्छी होती है, वेट भी अच्छा होता है, लेकिन वो अंडे नहीं दे रही होती। और अक्सर दोस्त ऐसे सवाल पूछते भी रहते हैं। तो वजह ये होती है कि मुर्गियों को जो है चर्बी चढ़ गई होती है। आप ये यूज़ करवाएंगे तो उनकी जो चर्बी है वो भी नहीं इंशाल्लाह चढ़ेगी। और हाजमे के लिए मुफीद है। जब आपका हाजमा ठीक होगा, आप अच्छी खुराक खाएंगे, उसे अच्छे से हज़म कर सकेंगे, फिर आपकी ग्रोथ होगी और आप अपना वेट वगैरह जो है वो इंक्रीज़ करेंगे। इस सूरत में जो मुर्गियाँ और चूज़े हैं ये अपना वेट वगैरह बढ़ा लेते हैं। उसके अलावा कुछ मज़ीद फ़ायदे इसके मैं आपको बता देता हूँ। ये जो जिगर की गर्मी होती है और मैदे की गर्मी है ये इसे दूर कर देती है। गर्मियों की दोपहर में आप ये यूज़ करवा सकते हैं। मैंने भी अभी जब आया हूँ तो ये तकरीबन 3 बजे का टाइम है, तो मैं अभी इन्हें ये यूज़ करवाने लगा हूँ। जिगर की गर्मी वगैरह के लिए ये बेहद ज़रूरी और अच्छी चीज़ है। इसके अलावा जो है इनकी भूख बढ़ा देता है और ग़िज़ाइयत जो है ये फिर अपनी जो भी चीज़ खाते हैं उससे ग़िज़ाइयत वगैरह जो है हासिल कर लेते हैं। तो इसका तरीक़ाकार मैं आपको बता देता हूँ कि आपने एक ढक्कन जो है 1 लीटर पानी में मिक्स कर लेना है और मुर्गियों के पास रख देना है। तो चले आए मुर्गियों के पास अभी हम ये पानी रखते हैं और देखते हैं कि वो हमें कैसा रिस्पॉन्स देती हैं। ये मेरे RIR के कुछ चूज़े भी हैं जो कि 2.5 और 1.5 मंथ के मिक्स हैं। इनके पास ये भी हमने पानी रख दिया। तो देखते हैं ये भी क्या करते हैं। ये आ गए हैं पीने। अभी ये आहिस्ता, मैं कुछ कम फासले पे हूँ, मैं थोड़ा मज़ीद पीछे हो जाता हूँ। ये भी आके पीना शुरू हो गई हैं और ये इनकी बहुत फेवरेट पानी है। अभी जब ये थोड़ा सा पी लेंगी तो ये बार बार आके पीती रहती हैं। मैदा जब साफ़ तो फिर सब कुछ साफ़ और सब कुछ हेल्दी इंशाल्लाह। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपकी नॉलेज में जो है इजाफ़ा हुआ होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। जज़ाकल्लाह।